हेलो फ्रेंड्स, फाइनली आप सबका इंतजार समाप्त हो चुका है। एनटीए के द्वारा इलाहाबाद हाई कोर्ट ग्रुप सी डी के साथ साथ स्टेनोग्राफर भर्ती की स्किल टेस्ट की जो है वो कंप्लीट डेट दे दी गई है। आपको ज़्यादा समय जो है अब नहीं मिलने वाला है। तो ये परीक्षाएं कब कंडक्ट होंगी आपको इस वीडियो के माध्यम से पता चलेंगी। तो आप डायरेक्ट यहाँ पर देख सकते हैं, ये 18 मार्च को जो है ऑफिशियल नोटिस एनटीए के द्वारा जारी की गई है। इसमें स्पष्ट रूप से बताया गया है कि ग्रुप सी का जो आपका टाइपिंग टेस्ट है वो 25 और 26 मार्च 2023 को कंडक्ट कराया जाएगा और ये टेस्ट आपका प्रयागराज मतलब इलाहाबाद में जो है वो करवाया जाएगा। और आपके एडमिट कार्ड जो हैं वो ऑफिशियल साइट पर लगभग 3 से 4 दिन पहले दे दिए जाएंगे। जैसे ही आएंगे आपको जो है हम इस चैनल के माध्यम से बता देंगे। अगर आप स्टेनोग्राफर में क्वालिफाई हुए हैं तो स्टेनोग्राफर की शॉर्ट हैंड टाइपिंग जो है वो 30 और 31 मार्च के साथ साथ 1 अप्रैल को कंडक्ट कराई जाएगी और ये भी जो है आपकी प्रयागराज में कंडक्ट कराई जाएगी। वहीं ग्रुप डी का जो आपका मेंस एग्जाम है वो 2 अप्रैल 2023 को 3 से 4:30 बजे के बीच में ये भी आपका प्रयागराज में ही कंडक्ट कराया जाएगा। ये नोटिस मैं टेलीग्राम ग्रुप पर डलवा दूंगा जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप ले सकते हैं। बाकी मैं खुद यूपी जूनियर असिस्टेंट के थ्रू टाइपिंग टेस्ट यहां पर क्वालिफाई कर चुका हूं। तो अगर कोई भी आपका डाउट है टाइपिंग टेस्ट या अन्य एग्जाम से रिलेटेड, आप लोग कमेंट में जो है वो पूछ सकते हैं। ज्वाइन बटन ज्वाइन करके आप डायरेक्ट मेरे को कॉल कर सकते हैं। बाकी अगर कोई डाउट हो तो कमेंट में लिखिएगा और भैया चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना क्योंकि एक एक अपडेट समय पर आपको ये चैनल प्रोवाइड करा रहा है। कमेंट में अपने नंबर जरूर बताइएगा कि आपके लगभग कितने नंबर है। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ।